चलिए पढ़िए। एक्सप्लेन म्यूचुअल इंडक्टेंस गिव्स इट्स गिव इट्स यूनिट ऑन व्हाट फैक्टर्स डज इट डिपेंड। म्यूचुअल इंडक्टेंस इज डिफाइंड इन टू वेज। लेट द फ्लक्स लिंक्ड विद सेकेंडरी कॉइल बी फाई ड्यू टू करंट आई इन प्राइमरी कॉइल। फाई इज इक्वल टू आई, फाई इज इक्वल टू एम आई, वेयर एम इज कॉन्स्टेंट फॉर म्यूचुअल इंडक्टेंस। If I is equal to 1, then phi is equal to m. Hence, mutual inductance is defined by numerical value of flux linked with the secondary coil, with unit current flows through primary coil. When current changes in primary coil, then flux changes in secondary coil. Thus, by the second law of Faraday, E is equal to minus d phi by dt is equal to minus d mi by dt. E is equal to minus m di by dt, where di by dt is equal to 1, then E is equal to minus mi, minus m. Thus the inductance, mutual inductance of two coils is numerically equal to the induced EMF set up in secondary coil at that moment when the rate of change of current in primary coil is infinity. M E है बेटा, E upon di by dt. देखो E upon में आएगा, yes sir. M equal to E upon di by dt. E कर लो, E मतलब voltage, voltage equal to W by Q, charge per unit, energy per unit charge. हाँ sir. और अपॉन डी आई बाई डी टी ये सॉल्व कर लो, ऐसा आ जाएगा। चलिए इट डिपेंड्स ऑन, इट डिपेंड्स अपॉन नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ बोथ द कॉइल। एज द नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीजेस द म्यूचुअल इंडक्टेंस आल्सो इंक्रीजेस। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ बोथ द कॉइल्स, एज द एरिया इंक्रीजेस द म्यूचुअल इंडक्टेंस इंक्रीजेस। मटेरियल ऑफ कोर, इन प्रेजेंस ऑफ सॉफ्ट आयरन कोर द इंडक्टेंस इज ग्रेटर देन दैट ऑफ एयर। ठीक है ना, यस सर। मटेरियल ऑफ कोर, इन प्रेजेंस ऑफ सॉफ्ट आयरन कोर द इंडक्टेंस इज ग्रेटर देन दैट ऑफ एयर। क्वेश्चन नंबर 20 पढ़िए। Give differences between self-induction and mutual induction. Self-induction, this phenomenon happens in the same coil when the current flowing through the coil changes. Mutual induction, this phenomenon happens in another coil placed nearby a coil in which the current is changing. One coil is used in this phenomenon, two coils are used in phenomenon. Induced EMF, induced current affects the main current. Induced current produced in the second coil, therefore main current is not affected. Self inductance में जो induced current होती है वो पहली coil में ही होती है। हाँ sir. तो main current को affect करती है, current कम कर देती है। मगर इसमें जो second current होती है वो दूसरे coil में होती है, तो उसका इससे कोई physical relation नहीं होता। आया समझ में? Yes sir. ये तो हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, व्हाट आर एडी करेंट्स। एडी करेंट क्या होती है? देखो चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में अगर आप किसी मेटेलिक स्ट्रिप को रखो, तो इससे जैसे ये मैग्नेटिक फील्ड है नॉर्थ से साउथ जाने वाला, ये चेंज होगा लगातार। तो चेंज लगातार में आपको पता है फ्लक्स जनरेट होता है, और फ्लक्स चेंज होने से क्या बन जाता है? ईएमएफ। तो यहीं पर दो टर्मिनल के बीच में ईएमएफ बन जाएगा, तो करेंट जो है वहीं वहीं पर गोल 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 घूमने लगेगी, तो उस करेंट को हम क्या बोलेंगे? एडी करेंट। समझ गए ना? क्योंकि फ्लक्स चेंज हो रहा है, और फ्लक्स अगर फ्लक्स जो होगा चेंज होगा तो फ्लक्स कंटिन्यूस पाथ बना लेगी, और फ्लक्स के चेंज होने से उन पॉइंट के बीच में ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, तो उस पर करंट आ जाएगी, वो करंट कहलाएगी एडी करंट। पढ़िए क्वेश्चन। व्हाट आर एडी करंट, शो एन एक्सपेरिमेंट टू डेमोंस्ट्रेट एडी करंट। एडी करंट, व्हेन अ मेटालिक प्लेट इज मूव्ड इन अ मैग्नेटिक फील्ड और प्लेट। एक मिनट, ये क्वेश्चन क्यों नहीं पढ़ा? व्हाट आर एडी करंट्स, व्हाट आर देयर डिसएडवांटेजेस, राइट एनी टू यूजेस ऑफ एडी करंट। एडी करंट, when a metallic plate is moved in a magnetic field or placed in a changing magnetic field, then flux linked with the conductor changes, hence an induced current is produced in the plate. This induced current is called eddy current. Demonstration. A rectangular copper plate is free to oscillate about a horizontal axis passing through O. In this place, it is placed between the poles of pole pieces of an electromagnetic magnet NS. Oscillate the plate when no current is flowing in the current. The circuit. In the circuit. The plate will oscillate for a long time and due to air resistance, finally its amplitude of oscillation increases. पहले मान लो इसमें करंट नहीं जा रही थी, तो करंट नहीं जा रही थी तो ये ना तो सोलेनोइड है, ना ये नॉर्थ था ना ये साउथ था। अब आप इसको हिला देते तो ये काफ़ी देर तक डिग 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 करता रहता था। यस सर। बट जैसे आपने सर्किट ऑन कर दिया तो ये नॉर्थ बन गया, ये साउथ बन गया, करंट जाने लगी, करंट इसमें जाने लगी, ये नॉर्थ बन गया साउथ बन गया। अब इसको हिलाओगे तो इसमें से जो फ्लक्स का चेंज होगा, ये कॉइल इसके अंदर ऐसी करंट जनरेट होगी जो फ्लक्स में चेंज का क्या करे? अपोज करे। तो फ्लक्स में चेंज का अपोज करने के लिए ये हिलना नहीं चाहिए, तो उसको रोकेगी। समझ गए ना? तो जो ऑसिलेशन पहले हो रहे थे वाइब्रेशन, वो अब और बढ़ जाएंगे कि कम हो जाएंगे? कम हो जाएंगे, डिक्रीजेस, है ना। सो फाइनली द एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन डिक्रीजेस। नाउ ऑसिलेट एंड पास द करंट,
it is observed that the oscillation of the plate will be damped soon. जल्दी रुक गए, damp हो गए. Just as eddies are produced on water surface, the change of flux through the metal plate develop induced current known as eddy current. Uses eddy current are used in making galvanometer dead beat, induction furnace, electric brake, induction motor, etc. ठीक है ना, इससे ये यूज होते हैं एडी करंट के. नेक्स्ट डिसएडवांटेजेस. डिसएडवांटेजेस ऑफ एडी करंट्स. प्रोडक्शन ऑफ एडी करंट कॉजेस लॉस ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट. इन ऑर्डर टू प्रिवेंट दिस, सॉफ्ट आयरन कोर इज लैमिनेटेड इन आवर ट्रांसफार्मर. लैमिनेशन इंक्रीजेस रेजिस्टेंस एंड डिक्रीजेस एडी करंट, सो देयर इज वेरी लिटिल डिसिपेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट. हाँ, तो क्या हुआ करता है ट्रांसफार्मर में, अगर आप लोहे का पूरा प्योर टुकड़ा ले लोगे तो एडी करंट बहुत ज़्यादा बन जाएंगी. हाँ, तो क्या करते हैं, लोहे के टुकड़े को पट्टियों पट्टियों में तोड़ देते हैं और लेमिनेट करके फिर एक साथ चिपकाते हैं. yes, तो उससे करंट जो एरिया होता है वो कम, जो एडी करंट नहीं बन पाती है. ठीक है ना. yes, क्योंकि एडी करंट को रास्ता नहीं मिलता. क्लियर. चलिए अगला पढ़िए. द सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ टू कॉइल पी एन एस आर एल वन एंड एल टू रिस्पेक्टिवली. If the coupling between them is ideal, then prove that mutual inductance between these coils is M is equal to under root L1 into under root L2. चलिए ठीक ना. सेल्फ इंडक्टेंस देखिए, सेल्फ इंडक्टेंस हमें निकालना है तो phi इक्वल टू क्या होता है, L B इक्वल्स टू निकाल लेते हैं. और phi इक्वल्स टू क्या होता है, B इंटू A. yes, sir. चलो पढ़ो. लेट कॉइल P. लेट कॉइल P हैविंग N1 टोटल नंबर ऑफ टर्न्स, लेंथ ऑफ कॉइल L and I is the current flowing. B is equal to mu not n. पहली कॉइल के अंदर I करंट जा रही है P के अंदर, तो उसका मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, B equal to mu not n I. और phi is equal to क्या होता है, B dot A. तो ये हो गया B into area. Area A होगा कितने टन्स है, N1. तो टोटल क्या हो गया, N1 A. बोलो. हाँ हाँ सर. हाँ, तो mu not small n. अब देखिए mu not n, n को मैं क्या लिख सकता हूँ, पहले कॉइल में N1 फेरे हैं, तो N1 upon L इंटू एन वन अपॉन एल. एन की जगह स्मॉल एन इक्वल टू एन वन बाई एल होगा ना. एन वन अपॉन एल इंटू आई की जगह आई इंटू एरिया की जगह एन वन ए. आ गया ये सेल्फ इंडक्शन. ये टोटल फाइव है, फाइव वन आ गया. यस और नो. अब अपन ने पढ़ा है, कि फाइव इज इक्वल टू होता है एल आई. तो फाइव वन मतलब पहली कॉइल में जो फ्लक्स जाएगा, फाइव वन इक्वल टू एल वन इंटू कितना करंट आई. तो L1 इक्वल टू क्या होगा, phi 1 अपॉन I, phi 1 अपॉन I. तो अगर मैं इस phi 1 के नीचे इस करंट को I को ले आऊं तो मेरे को क्या बचेगा, L1 ही तो बचेगा. तो L1 की वैल्यू म्यू नॉट N1 स्क्वायर A अपॉन L. हाँ या ना. सिमिलरली L2 कॉइल में म्यू नॉट N2 स्क्वायर A बाई L. हाँ या ना. और अभी मैं पढ़ाऊंगा आपको, जो म्यूचुअल इंडक्टेंस आता है वो होता है M इक्वल टू म्यू नॉट N1 N2 अपॉन L इंटू A. ये म्यूचुअल इंडक्टेंस आता है, समझ गया ना. yes, sir. अब एक काम करो, अगर आप दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, किसका, इसका और इसका, L1 L2 का, L1 L2 L2 का. अगर आप ध्यान से देखो L1 L2 का मल्टीप्लाई करके रूट ले लो, तो ये L1 है, ये L2 है. हाँ, दोनों का मल्टीप्लाई करके रूट ले लिया, वो किसके इक्वल आ गया, M के इक्वल. तो साबित हो रहा है कि M इज इक्वल टू अंडर रूट L1 इंटू L2. और एक बात और बता दूँ, लिख लो क्वेश्चन में, नॉट इम्पॉर्टेंट. ठीक है ना, नहीं आता ये क्वेश्चन. ठीक है ना, समझ में आ गया. हाँ सर. तो जो दो कॉइल का सेल्फ इंडक्टेंस दिया हो, म्यूचुअल निकालना हो, तो अंडर रूट लेके दोनों का मल्टीप्लाई कर दो. क्लियर. चलिए अगला. आपने सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन उसका पढ़ा था, कैपेसिटर का. yes, कैपेस और रेजिस्टेंस का सीरीज कॉम्बिनेशन, वन अपॉन आर वन प्लस वन अपॉन आर टू. बिल्कुल सिमिलरली इसमें इंडक्टेंस में भी पैरेलल में हो जाता है, वन अपॉन एल वन प्लस वन अपॉन एल टू. चलो इसको पढ़ो, क्वेश्चन नंबर 20. ऑब्टेन एक्सप्रेशन फॉर द सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ टू कॉइल व्हेन दे आर जॉइंड इन पैरेलल. कंसीडर टू इंडक्टर्स ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस एल वन एंड एल टू एंड जॉइंड इन पैरेलल. आई वन एंड आई टू बी द करेंट फ्लो थ्रू एल वन एंड एल टू रिस्पेक्टिवली, देन आई इज इक्वल टू टोटल करंट, आई इक्वल टू आई वन प्लस आई टू. आई टू वेयर आई इज द, व्हेन आई इज द टोटल करंट इन अ सर्किट डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स एज वी गेट डी आई बाई डी टी इज इक्वल टू डी आई वन by dt plus di2 by dt. In parallel combination the induced emf across each coil remains the same, e is equal to minus li di di1 by dt and e is equal to minus l2 di2 by dt. Di1 by dt is equal to minus
ई अपॉन एल वन और डी आई टू अपॉन डी टी ई अपॉन एल टू, ठीक ना। तो एल इज द टोटल इंडक्टेंस, तो ई मान लेता हूँ पूरे सर्किट का इंडक्टेंस इक्वल टू एल डी आई डी टी, तो डी आई डी टी क्या हो जाएगा ई अपॉन एल, ई अपॉन एल रिप्लेस कर दिया तो ई अपॉन एल इक्वल टू इसको रिप्लेस कर दिया ई अपॉन एल डी आई डी टी, तो ई अपॉन एल इक्वल टू माइनस डी आई डी टी, ऊपर से माइनस डी आई डी टी कितना है डी आई वन अपॉन डी टी और डी आई टू अपॉन डी टी, तो ये हो गया माइनस साइन बाहर रख करके माइनस डी आई वन अपॉन डी टी और डी आई टू अपॉन डी टी, वैल्यू पुट कर दिया माइनस का ई अपॉन एल वन ई अपॉन एल टू माइनस से माइनस प्लस, तो ई अपॉन एल वन ई अपॉन एल टू ई ऊपर का कैंसिल, आंसर वन अपॉन एल इक्वल टू वन अपॉन एल वन प्लस वन अपॉन एल टू एल टू एल वन एल टू अपॉन एल वन प्लस एल टू, ये आ गई एल की इफेक्टिव वैल्यू। क्लियर। अगला क्वेश्चन, डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर द म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन द टू सर्कुलर पे इन कॉइल्स, राइट द फैक्टर्स अफेक्टिंग द म्यूचुअल इंडक्टेंस, बेटा वेरी इंपॉर्टेंट वी आई एम पी, दो कॉइल का अपन को निकालना है। टू सर्कुलर कॉइल, दो सर्कुलर कॉइल है उनका आपको म्यूचुअल इंडक्टेंस निकालना है, ठीक ना। डिराइव द एक्सप्रेशन फॉर द म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन द टू सर्कुलर प्लेन कॉइल, सर्कुलर प्लेन कॉइल का है, एक सोलेनोइड का भी हमारे सिलेबस में और एक सर्कुलर प्लेन कॉइल का भी, पढ़ो। कंसिडर consider two circular plane coils P and S kept in coaxially close to each other. The number of turns in the primary coil P is N1 and the secondary coil S is N2. हाँ, मतलब दो कॉइल है आपके पास, मान लो एक कॉइल ये रखी हुई है N1 फ्रेम की और एक कॉइल ये रखी हुई है कितने फ्रेम है N2 इसमें वो है फ्रेम्स, ठीक है। पढ़ो द रेडियस, द रेडियस ऑफ प्राइमरी कॉइल P इज R1 एंड दैट ऑफ सेकेंडरी कॉइल इज R2। ड्यू टू फ्लो ऑफ करंट I इन द प्राइमरी कॉइल द मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड एट इट्स सेंटर इसका मैग्नेटिक फील्ड, अब इसका मैग्नेटिक फील्ड इससे लिंक होगा बेटा, अब सॉरी इसका फ्लक्स निकालते हैं, क्या निकालते हैं फ्लक्स, तो फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स इक्वल टू होता है बी इनटू ए, और अगर एन फेरे हो तो एन बी ए, फ्लक्स हो गया एन बी ए, समझ गया ना। तो देखो अब ये जो इससे जो फ्लक्स लिंक होगा वो इसके कितने फेरे हैं N2 फेरे हैं सर, और B1 मैग्नेटिक फील्ड इसका इनटू एरिया पाई आर टू स्क्वायर, क्लियर कि नॉट क्लियर, तो पाई आर टू स्क्वायर आएगा ना, सेकंड वाली कॉइल से लिंक होगा ना। तो अब ये बन गया अपने पास फाई टू, क्या आ गया ये फाई टू, मतलब सेकेंड कॉइल से जाने वाला फ्लक्स, समझ गया। अब मैग्नेटिक इंडक्शन की फॉर्मूला क्या होता है, फाई टू इक्वल टू होता है एम इंटू आई वन, बोलो हाँ सर, मतलब यहाँ पे एम इंटू आई, तो m इक्वल टू क्या आएगा फाई अपॉन आई, फाई टू अपॉन आई, तो कुछ नहीं इस i को केवल नीचे ले आओ, आंसर आ गया, तो इस i को नीचे ले आया तो क्या बन गया फाई टू अपॉन आई इक्वल टू, देखना मैं लिखता हूँ क्या क्या बनेगा, म्यू नॉट एन वन एन टू पाई आर टू स्क्वायर अपॉन टू आर वन, आ गया आंसर, यही आंसर है, समझ गया ना। चलो अब इसके बाद में डिलीट करेंगे, देख लेते हैं अगला आंसर एक बार थोड़ा सा, ये तो दोबारा आ गई। हाँ देखिए, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू वही डिवाइड कर दिया करंट को, एम इक्वल टू म्यू नॉट एन वन एन टू अपॉन टू आर वन इंटू पाई आर टू स्क्वायर, क्लियर। अगर बीच में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हवा की जगह म्यू हो तो क्या जाएगा, पढ़ो, इन इफ सम अदर मीडियम Inside the coil, in the place of air or vacuum of permeability mu, then m is equal to mu n1 n2 upon 2 r1 into pi r2. बस यहाँ mu not की जगह क्या आ गया, mu आ गया, mu not की जगह mu, mu को अपन क्या बोलते हैं, mu equal to होता है mu not into mu r, तो इसको आप mu not into mu r भी कर सकते हैं, तो आंसर आएगा mu not mu r relative permeability n1 n2 upon 2 r1 into pi r2 का square, clear। पढ़ो द म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन सर्कुलर प्लेन कॉइल डिपेंड ऑन फॉलोइंग फैक्टर्स, द म्यूचुअल इंडक्टेंस इंक्रीजेस ऑन इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ टर्न्स इन प्राइमरी कॉइल, सही बात है, प्राइमरी कॉइल में बढ़ाओगे टर्न बढ़ेगा, सेकेंडरी में बढ़ाओगे बढ़ेगा, फर्स्ट की रेडियस कम कर दो तो बढ़ जाएगा, सेकंड की रेडियस बढ़ा दो तो बढ़ जाएगा, सेकंड पढ़ो, ऑन इंक्रीजिंग द रेडियस ऑफ प्राइमरी कॉइल आर वन द म्यूचुअल इंडक्टेंस डिक्रीजेस, ठीक, on increasing the area of secondary coil mutual inductance increases. If the medium other than the air is kept between the coils, m increases. समझ में आ गया? क्लियर हो गया? बन जाएगा? हाँ सर। चलिए नेक्स्ट, ये क्वेश्चन श्योर, फॉर एग्जाम्पल श्योर एकदम SFE लास्ट क्वेश्चन करिए करते हैं, डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर द सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ अ लॉन्ग सोलेनोइड ऑन व्हाट फैक्टर इट डिपेंड्स, ठीक है, एक कॉइल खुद की कॉइल के लिए सेल्फ इंडक्टेंस बनाना है। चलिए एक्सप्रेशन फॉर द सेल्फ इंडक्टेंस फॉर अ लॉन्ग सोलेनोइड, लेट अ नंबर लेंथ रेडियस सोलेनोइड एल है, रेडियस आर है,
n is the number of turns per unit length. So area equal to pi r square, total number of turns n equal to n into l, है ना? Yes sir. Magnetic field जो create होगा per turn में वो solenoid में कितना होगा? Mu not n i. The intensity of magnetic field inside the solenoid. बोलो yes or no? Yes sir. Mu not क्या है? Permeability of the air. Clear ना? Yes sir. ये तो फॉर्मूला सिखाया था म्यू बाय 4 पाई, फॉर्मूले से सीधा अपन को इससे मतलब है। चलिए टोटल फ्लक्स लिंक विद द कॉइल सोलेनोइड फाइ इक्वल टू एन बी ए, बी की वैल्यू म्यू नॉट एन आई, टोटल नंबर ऑफ फेरे, भाई यूनिट लेंथ में एन फेरे हैं तो टोटल लेंथ में कितने होंगे? एन एल, एन एल इंटू म्यू नॉट एन आई इंटू एरिया ए इंटू एरिया ए। क्लियर? तो एल इक्वल टू क्या होता है? फाइव अपॉन आई, फाइव के नीचे आई को ले आओ तो क्या क्या बच गया बेटा? देखो केवल बच गया म्यू नॉट, बच गया एन इंटू एन, एन स्क्वायर बच गया इंटू ए, ए बच गया इंटू एल बच गया। बोलो हाँ है ना, फाइव आई को नीचे ले गए ना तो इतना सारा बच गया म्यू नॉट एन स्क्वायर एल ए। क्लियर हो गया? हाँ म्यू नॉट एन स्क्वायर एल ए। स्मॉल एन को मैं क्या लिख सकता हूँ? कैपिटल एन बाई एल, तो एन स्क्वायर अपॉन एल स्क्वायर, एल से आई कल कैंसिल, म्यू नॉट एन स्क्वायर ए अपॉन एल। अगर परमिबिलिटी चेंज कर दोगे म्यू नॉट के साथ में कोई मीडियम रख दोगे तो मीडियम की क्या हो जाती है? म्यू नॉट इंटू, तो आंसर म्यू नॉट म्यू आर एन स्क्वायर एल। क्लियर हो गया? इक्वेशन थ्री is the expression for the self inductance of a long solenoid. From the equation it is clear that the self inductance of solenoid depends on the following. Number 1, area of the cross section of the solenoid or radius of the solenoid, matlab area of cross section ke proportional, aur area kis pe proportional hota hai? Radius ke, pi r square, to radius ke bhi is proportional hoga. Okay, so thus the self inductance of a solenoid increases with the radius and hence the area increases. Number of turns agar do proportional hota hai, jitne turns badhaoge self inductance utna badhega, self inductance of the coil is proportional to the number of turns. Theek hai? Yes, do hi the length of solenoid, length of solenoid ke inversely proportional. Yes, agar length badhegi to kam ho jayega kyunki l niche hai, theek hai na? Yes sir. To length agar badhegi to kam ho jayega. Very for sure hai, bilkul sure, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, आता ही आता है। हाँ देख लीजिए, लेंथ ऑफ द सोलेनोइड, लेंथ ऑफ द सोलेनोइड, सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ सोलेनोइड डिक्रीज ऑन इंक्रीजिंग द लेंथ ऑफ द सोलेनोइड, ठीक है ना? मतलब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, एल इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू एल, स्मॉल एल, लेंथ के स्मॉल एल है भाई। नेक्स्ट रिलेटिव परमिबिलिटी, सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ द सोलेनोइड इन प्लेसिंग अ कोर ऑफ हाई परमिबिलिटी, है ना, इंडक्टेंस इंक्रीज कर जाएगा। दिस इज द रीजन सेल्फ इंडक्टेंस सोलेनोइड विद सॉफ्ट आयरन ग्रेटर, सॉफ्ट आयरन कोर इज ग्रेटर देन द एयर कोर, मतलब सेल्फ इंडक्टेंस जो होता है वो आयरन कोर वाले का एयर कोर से ज़्यादा होता है। तो ये फार्मूला दोनों को एलिमिनेट करके म्यू नॉट म्यू आर को, म्यू नॉट म्यू आर को क्या बोलते हैं अपन? म्यू, तो म्यू नॉट एन स्क्वायर पाई आर स्क्वायर अपॉन एल। क्लियर बन जाएगा? कोई दिक्कत? चलिए अब आप नेक्स्ट वाला खुद से करिए, ये वाला। व्हाट इज म्यूचुअल इंडक्शन ऑफ फ्रेंड, एक्सप्रेशन फॉर म्यूचुअल इंडक्टेंस बाय टू लॉन्ग सोलेनोइड्स।